हेलो एवरीवन, आज माइक्रोवेव में बन रहा है बाटी। ये देखिए, अब देखते हैं ये कैसा बनता है। देखिए कैसे गोल गोल घूम रहा है। अभी बन जाता। आज गर्मी बहुत है गाइस, इसलिए किचन में काम करने का मन नहीं कर रहा था। ये बन जाता है, दिखाते हैं। देखिए देखिए, ये देखिए, बस बनने वाला है। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। दिखा ले। देखिए आज कितना गर्मी है किचन में, बाप रे बाप। ये कुछ खा लीजिए, रील देखते देखते थक गए होंगे।